वेलकम टू शर्माज वर्ल्ड गाइस। मेरा नाम है रितु और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है कोल्ड एंड कफ रेमेडीज फॉर बेबीज एंड इन्फेंट्स। बिफोर वी स्टार्ट दिस वीडियो, मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे या हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगे तो इसको प्लीज़ अपने फ्रेंड्स, अपनी फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और उनकी भी मदद कीजिएगा। तो आइए लेट्स गेट स्टार्टेड। हम सबसे पहले इस वीडियो को कैटेगराइज करेंगे 3 स्टेजेस में: 0 to 6 months बेबीज, 6 months to up to 4 or 5 years बेबीज एंड 5 and above। सो सबसे पहले ये जानेंगे कि जो एक बच्चा 0 to 6 मंथ्स के कैटेगरीज में आता है वो ना तो बात कर सकता है और ना ही वो अपनी प्रॉब्लम बता सकता है। और जब उस इतने छोटे बेबी को जब कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है तो इस स्टेज में तो सबसे बेस्ट रेमेडी है वो है ब्रेस्ट फीडिंग। आप सबसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीड करवाइए, क्योंकि जो मदर की बॉडी में एंटीबॉडीज़ होंगी वही वो बेबीज़ की बॉडीज़ में जाके आप उसके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाएंगी और बेबी का इम्यून सिस्टम उस फ्लू से, उस वायरस से फाइट करने के लिए स्ट्रॉन्ग होता है। तो जितना ज़्यादा आप बेबी को हाइड्रेट रख सकेंगे, जितना ज़्यादा उसको ब्रेस्ट फीड करवा सकेंगे, वो उसके लिए उतना ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। सेकेंड रेमेडी है 0 to 6 मंथ्स बेबीज़ के लिए गार्लिक एंड अजवाइन पाउच। आप सब लोग जानते होंगे कि गार्लिक एंड अजवाइन जो होते हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा एंटी बैक्टीरियल एंड एंटी वायरल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं और ये बेबीज़ को रिलीव करने में बहुत अच्छा काम करते हैं। आपको इसके लिए क्या करना है, आपको 2 गार्लिक लेने हैं और 1 स्पून अजवाइन लेनी है। आप उनको ड्राई रोस्ट कर लीजिए। वंस इट्स कूल डाउन, आप उसको एक मसलिन क्लॉथ लीजिए और उसके अंदर आप उसको बांध दीजिए और जहाँ आपका बेबी सोता है या उसके कॉट के पास आप उसको टाई कर दीजिए। उसके बहुत ज़्यादा क्लोज भी नहीं बांधना है क्योंकि इसकी बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है। आप जहाँ बेबी सो रहा है उसकी थोड़ी सी दूर, उसके हेड के पास जहाँ वो सोता है वहाँ पे उसको बांध दीजिए। ये आपके बेबी के लिए बहुत अच्छा काम करेगा। अगली होम रेमेडीज़ आप यूज़ कर सकते हैं 6 मंथ्स से लेके अप टू 5 to 6 years बेबीज़ के लिए। इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे, आप नेज़ल सक्शन बल्ब को यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ हमने अमायरा के लिए क्या यूज़ किया था। तो ये एक ऐसा दिखता है, ये होता है इसका बल्ब एंड ये होता है ये सक्शन पाइप। सो आप इसके साथ आप बेबी का ये जो बल्ब का फ्रंट पार्ट है ये बेबी के नोज़ में डाल के, और अगर बेबी का नोट पूरा स्नॉटी है आप उससे इसको सक करके इस बल्ब के अंदर उसका सारा स्नॉट, उसका कंजक्शन जो है वो इसके अंदर स्टोर हो जाता है और बेबी को इससे बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलती है। ये बहुत हेल्पफुल है गाइस। हमने अमायरा के लिए तब बाय किया था जो बहुत छोटी थी और हमने अभी तक इसको यूज़ किया है। तो आप समझ सकते हैं कि बेबीज़ को कितना रिलीफ करता है जब उनका नोज़ पूरा यहाँ से ब्लॉक, कंजस्टेड, पूरा स्नॉटी होता है। तो आप इसे सक्शन करके आप उनको रिलीफ दे सकते हैं। आगे हम बात करेंगे सेलाइन वाटर ड्रॉप्स। हम अमायरा के लिए जो सेलाइन ड्रॉप्स यूज़ करते हैं वो ये वाली है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये वाली तो हमें हमारे डॉक्टर ने रिकमेंड किया था कि ये जब भी बेबी का नोज़ अगेंस्ट स्नॉटी हो, उनको कंजक्शन हो रहा हो, आप उनको 1 ड्रॉप ईच नोज़ में डाल दीजिए। आपको थोड़ा सा अप हेड लिफ्ट, आप जहाँ वो बेस होते हैं उनको बिल्कुल स्ट्रेट नहीं सुलाना है, आप उनको थोड़ा सा अप लिफ्ट उनका हेड रखेंगे तो जो उनको स्लीप के सोते समय उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। उनको नोज़ कंजक्शन नहीं होगा, उनका जो नोज़ का कंजक्शन है वो अंदर फॉल नहीं होता है और उनको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलती है। तो ये जो नेज़ल स्प्रे है ये बेबीज़ को बहुत ज़्यादा रिलीफ देता है। आप अपने आसपास के स्टोर से, अपने फार्मेसी से, अपने डॉक्टर से कंसर्न करके जो वो रिकमेंड करें आप अपनी बेबीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। बट ये बहुत इफ़ेक्टिव है। आप इसकी 1 ड्रॉप जो है उनके नोज़ में डाल दीजिए, ये उनको बहुत हेल्प करेगा। नेक्स्ट है ह्यूमिडिफायर। आप अपने बेबी के रूम में, जहाँ आपका बेबी सोता है, आप उसके रूम में ह्यूमिडिफायर चला दीजिए। इससे क्या होगा कि उसके रूम की जो एयर है वो मॉइस्चर हो जाएगी और इससे आपके बेबी को ड्राई कफ की फीलिंग नहीं आएगी। बट आपको एक बात का बहुत ध्यान रखना है कि आपको उसका वाटर जो है वो एवरीडे चेंज करना है, अदरवाइज़ आपको आपके घर में मोल्ड्स और बैक्टीरिया जैसी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। नेक्स्ट है मस्टर्ड ऑयल मसाज। आप सब लोग जानते हैं कि मस्टर्ड ऑयल कितना ज़्यादा इफेक्टिव होता है। आप मस्टर्ड ऑयल की मसाज कैसे कर सकते हैं, आप थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल एक पैन में लीजिए, उसको गैस पे हीट अप कीजिए। वंस उसकी जो स्मेल है वो निकल जाए, मस्टर्ड ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए, तो आप उसमें हल्का सा गार्लिक डालिए। गार्लिक को बहुत ज़्यादा ब्राउनिश नहीं करना है, जब वो हल्का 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 गोल्डन टर्न होने लग जाए तो आप उसके अंदर अजवाइन डाल दीजिए। अजवाइन और गार्लिक को अच्छे से मस्टर्ड ऑयल में
भून लेने के बाद आपको क्या उसको ठंडा हो जाने के बाद अपने बेबी को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लगाना है। जब वो थोड़ा सा कूल डाउन हो जाए तो आप अपने बेबी के चेस्ट पे, बैक पे, उसके हैंड्स पे लगा सकते हैं, उसके फीट्स पे लगा सकते हैं। बट आपको एक बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि अगर आपका बच्चा छोटा है और अगर आपके बच्चे को मुंह में हाथ लेने की आदत है तो आप उसके हाथ पे मिटन डाल दीजिए या फिर आप हाथों को अवॉइड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है बेबी बाम्स। आपका बच्चा अगर 6 महीने से बड़ा है और अप टू 2 ईयर्स आप अपने बेबी को बेबी बाम अप्लाई कर सकते हैं। हम हमारा के लिए ये वाली बेबी बाम अप्लाई करते हैं। ये बेबी बाम विक्स की बेबी बाम है जो बच्चों के लिए बनाई जाती है, लेकिन कई हम जब हमारा बिल्कुल 6 महीने से भी छोटी थी तब हमारा हमारा के लिए होममेड बाम बनाते थे। तो उसके लिए क्या है, आपको कपूर लेना है और कपूर को आपके एक पैन में हीटअप कर लेना है और आप उससे बेबी बाम बना सकते हैं। हम अपने चैनल पे बेबी कफ से रिलेटेड होम रेमेडीज़ की रेसिपीज़ भी लेकर आएंगे। आप प्लीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्लीज़ गाइस हिट कर दीजिए सो दैट हमारे वीडियोस की सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके जब ये वीडियोस पोस्ट हों। तो बेबी बाम इज़ द अनदर बेस्ट रेमेडी टू गिव द रिलीफ टू योर बेबीज फ्रॉम कोल्ड एंड कफ। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टीम। स्टीम हम सब जानते हैं कि हम अडल्ट को भी जब हम कोल्ड एंड कफ फील करते हैं तो हम स्टीम लेते हैं तो हमें कितनी ज़्यादा बेटर रिलीफ मिलता है। तो सेम बेबीज़ के साथ भी यही होता है, पर हम छोटे बेबीज़ को हम एडल्ट्स की तरह स्टीम नहीं दे सकते हैं, लाइक तौलिया ढककर या मुंह ढककर या वाटर में स्टीम लेके, क्योंकि वो बहुत छोटे हैं और एक्सीडेंट्स होने का बहुत चांस रहता है। तो छोटे बेबीज़ को स्टीम आप कैसे दे सकते हैं? मार्केट्स में बहुत सारे स्टीमर्स आते हैं, आप उनको रूम में रख दीजिए, टर्न ऑन कर दीजिए, इससे आपका रूम स्टीम अप हो जाएगा और इससे आप बेबीज़ को उस रूम में रखिए थोड़ी देर एंड वो आपके बेबीज़ को आप कफ एंड कोल्ड में कंजंक्शन में बहुत हेल्प करेगा रिलीफ देने में। अगर आपके बेबीज़, मान लीजिए आपके पास स्टीमर भी आप नहीं है और आप इस टाइम पे बाहर भी नहीं जाना चाहते हैं तो आप अपने घर में ही बाथरूम में लेके जाइए। आपके घर में गीज़र होगा, उसको फुल ऑन कर दीजिए। जब आपका बाथरूम पूरा स्टीम अप हो जाए आप अपने बच्चे को बाथरूम में लेके जाइए, थोड़ी देर उसको वहाँ रखिए और उस स्टीम से आपके बच्चे का जो नाक है वो खुलना शुरू हो जाएगा और एक बहुत अच्छा स्टीम का होम बेस्ड रेमेडी है। नेक्स्ट है हॉट क्लोथ कॉम्प्रेस। इसमें आप क्या कर सकते हैं, आपको एक कपड़ा लीजिए, आप या तो आयरन से या हम मेरे को याद है मेरी दादी माँ तवे पे जब तवा गर्म हो जाता है एक कपड़ा लीजिए, उसको वहाँ पे सेक लीजिए। लाइक ये अगर कोई हॉट पैन है, आयरन है या तवा है तो आप उस पर गर्म कपड़ा लेके उसको प्रेस कीजिए। जब वो कपड़ा गर्म हो जाए, बहुत ज़्यादा भी गर्म अपने बेबी को नहीं लगाना है, जब वो थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे या थोड़ा सा लूप वार्म टेम्परेचर पे आ जाए तो आप अपने बेबी के यहाँ पे चेस्ट पे उसको हॉट क्लोथ से कंप्रेस कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपके बेबी का सारा कंजंक्शन जो है वो निकल जाएगा और वो मेल्ट डाउन होकर पॉटी के थ्रू बाहर चला जाता है। लिक्विड डाइट्स। सो लिक्विड डाइट्स में आप सब लोग जानते हैं कि जब हमारे हमारे बेबीज़ का गला बहुत ज़्यादा ड्राई है या उनको कफ का प्रॉब्लम हो रहा है, उनको खाने का बिल्कुल मन नहीं हो रहा है, उनका नोज़ ब्लॉक है, तो आप इसमें सबसे बेस्ट क्या है, आप अपने बेबीज़ को लिक्विड डाइट्स दे सकते हैं। लाइक चिकन सूप हो गया, वेजिटेबल सूप हो गया। आप अगर आपका बेबी 6 to 7 मंथ्स अबव है तो आप उसको आपके दूध में टर्मरिक, हल्का सा पिंच ऑफ टर्मरिक डाल के दे सकते हैं। लिक्विड डाइट में ही आप अपने बेबी को बेसन का सीरा बना के दे सकते हैं। मैं अपने चैनल पे इसकी एक रेसिपी भी लेकर आऊँगी, बट मैंने अपनी मम्मी से, अपनी दादी माँ से ही बचपन में बहुत सुना है और मैं आज तक भी, इवन मुझे भी, मेरे हस्बैंड को, मेरे बच्चे को कोल्ड हो जाता है, हम सब बेसन का सीरा लेना प्रेफर करते हैं। बिकॉज बेसन के इसमें घी होता है, आप उसमें नट्स डालते हैं, आप उसमें बेसन डालते हैं, ये सारे ही कंटेंट्स जो हैं वो आपको एक इंस्टेंटली गर्मी देते हैं बॉडी में, जिससे आपकी बॉडी का जो जितना भी कफ जमा हुआ होता है या कंजक्शन होता है वो सारा मेल्ट डाउन हो जाता है और वो या तो आपके माउथ के थ्रू या फिर आपके पॉटी के थ्रू आपकी बॉडी से वॉश आउट हो जाता है। तो एक बहुत अच्छा रेमेडी है गाइस। आप हमारे चैनल को प्लीज़ ज़रूर फॉलो कीजिए, हम अपने चैनल पे इसकी रेसिपी भी लेकर आएंगे। इसी में नेक्स्ट है सिंपल हाइजीन मैटर्स। सो आप अपने आसपास, स्पेशली अपने घर में ही, अगर आपके घर में कोई सिक पर्सन है, आप उनको बोलिए कि आप अपना उनका अलग टॉवल रखिए। आप उनको बोलिए कि बार बार आपको स्नीज़ हो रहा है, सैनिटाइज़र यूज़ कीजिए, हैंड वॉश कीजिए, अपने बेबीज़ को थोड़ा उनसे डिस्टेंस में रखिए। जनरल भी, अगर अब अभी कोविड आसपास है, आपको एक्स्ट्रा मोर कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है। तो हर एक छोटा छोटा हाइजीन मैटर करता है। आप अपने बेबीज़ को ये आप बातें सिखा सकते हैं। आप अपने बेबीज़ को छोटे होते से ही सिखाइए कि अगर आपको स्नीज़ करना है आप अपनी एल्बो
एल्बो को यूज़ कीजिए, इसमें स्नीज़ कीजिए। कफ़ आ रहा है, स्नीज़ आ रहा है, हैंकी को यूज़ कीजिए। डायरेक्टली हैंड्स में नहीं करना है, क्योंकि सारे बैक्टीरिया, सारे जर्म्स जो हैं वो आपके हैंड में चले जाते हैं। अगर आपके बेबीज़ या आप एडल्ट्स भी अगर आप हैंड में कफ़ करते हैं तो इमीडिएटली सैनिटाइज़ कीजिए या अपने हैंड्स को वॉश कीजिए। सो ये सारे बेसिक हाइजीन मैटर्स जो हैं, ये सारे कोल्ड एंड कफ़ को दूर रखने में हमारी बहुत मदद कर सकते हैं। हमारी थर्ड कैटेगरी आती है 6 ईयर्स एंड अबव के लिए, जिसमें आप एक काढ़ा तैयार कर सकते हैं, जिसपे आप सारे हर्ब्स एंड स्पाइसेस को यूज़ कर सकते हैं। आप इसी में बच्चों को या बड़ों को भी आप इसमें अदरक, इलायची, तुलसी की चाय दे सकते हैं। ये सारी होम रेमेडीज़ कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। गाइस, तो ये थे हमारे आज के कुछ होम बेस्ड कोल्ड एंड कफ की रेमेडीज़। आई होप आप सबको ये रेमेडीज़ अच्छी लगी होंगी, और अगर आपको ये मददगार लगे तो आप अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स से प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अगर आपने इसमें से कुछ फॉलो किया हो, और अगर आपको इसके अलावा कुछ अलग से रेमेडी पता हो तो प्लीज़ हम सबसे भी शेयर कीजिएगा। प्लीज़ गाइस, हमारे चैनल को ऐसे ही लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहिएगा। हम मिलते हैं आपसे जल्दी ही अपनी नेक्स्ट वीडियो में। इसी के साथ